बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह, यानी गीली मिट्टी के अंदर तीतर का चिक्स है। उसमें वो ढूंढता है जो यानी कीड़े मकोड़े होते हैं उसमें। ये खाद वाला मक्खी है, अंगूर का बेल में लगा हुआ है यहाँ। माशाअल्लाह तबारक रहमान। मैंने बाजरा भी डाला है कि वो साथ साथ बाजरा भी खाएं, अगर वो बाजरा को भी इग्नोर कर रहा है। माशाअल्लाह तबारक रहमान। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आप दोस्तों का बहुत शुक्रिया जो आप लोगों ने इतना सपोर्ट दिया है, बहुत सपोर्ट दिया है आप लोगों ने। माशाअल्लाह, ये ईरानी तीतर है माशाअल्लाह। अब इस गमले को यहाँ से थोड़ा हटाऊंगा कि इसके नीचे थोड़ा बहुत कीड़े होते हैं। माशाअल्लाह तबारक रहमान। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद। उसे बोलते इधर आ जाओ, बाजरा भी खाओ। और वो अभी गमले के अंदर है, यानी माशाल्लाह वो ढूंढ रहा है कहाँ मुझे कुछ अच्छा खाना मिले। माशाअल्लाह तबारक रहमान। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद। माशाअल्लाह। ढूंढता है कि कहाँ मुझे क्या अच्छा मिल जाता है, तो वहाँ चला जाता है, यहाँ भागता चला जाता है।